إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى واعبد ربك حتى يأتيك اليقين وقال الله تعالى والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان المبارک کا عظیم اور بابرکت مہینہ ہمارے درمیان سے رخصت ہوا. اس میں کوئی شک نہیں کہ رمضان کا مہینہ رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا بہت خاص مہینہ ہوتا ہے، لیکن رمضان کا جو درس ہے، رمضان جو تعلیم دیتا ہے اور رمضان اپنے ماننے والوں کو جو سبق سکھاتا ہے، وہ رمضان کے جانے کے بعد انسان کی زندگی کا، ایک مسلمان کی زندگی کا حصہ بنتا ہے. اور زندگی رمضان کے بعد جو شروع ہوتی ہے، اس میں وہ تمام پہلو نمایاں ہوتے ہیں جو رمضان میں سیکھنے کا موقع ملتا ہے. اور یہی رمضان کے مہینے کی قبولیت کی دلیل ہے کہ رمضان کے گزر جانے کے بعد وہ تعلیمات، وہ درس، وہ تمام باتیں جو رمضان کے مہینے سے ہم نے سیکھی ہیں، ان کا اظہار ہوتا ہے اور ان کے مطابق زندگی گزرتی ہے. رمضان کے مہینے میں عام طور پر نمازیوں کی تعداد میں اضافہ بقیہ ایام سے کہیں زیادہ ہوتا ہے. اسی طرح نوافل کی ادائیگی، تلاوت قرآن کریم کا معمول، صدقہ و خیرات، یہ ساری چیزیں عام دنوں سے زیادہ ہوتی ہیں. رمضان کے گزر جانے کے بعد ان تمام چیزوں میں بڑی نمایاں کمی دیکھنے کو ملتی ہے. مسجدوں میں نمازیوں کی وہ تعداد باقی نہیں رہتی ہے. اسی طرح لوگوں کے ذریعے سخاوت، صدقہ و خیرات اور غریبوں کے ساتھ ہمدردی اور غمخواری کا جذبہ باقی نہیں رہتا ہے، کم ہو جاتا ہے. اور تلاوت قرآن کریم، دین سے شغف، اللہ تعالیٰ کی خشیت، ان ساری چیزوں میں فرق پڑتا ہے. لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے. یہ ساری چیزیں بدستور ایک مسلمان کے اندر موجود رہنی چاہیے، کیونکہ اسلام
हमें ये सिखाता है कि हम अमल चाहे थोड़ा करें लेकिन हमेशा करें। अमल मुतवातिर होना चाहिए, अमल के अंदर किसी भी तरह की रुकावट नहीं आनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है सही बुखारी में, जिसमें आपने फरमाया कि वअन्ना अहब्बल आमाली इलल्लाहि अदवमुहा व इन कल्ला, कि अल्लाह ताला को वो अमल पसंद है जिसमें हमेशगी पाई जाती हो, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना हो। वो अमल थोड़ा ही क्यों ना हो लेकिन जिसमें हमेशगी पाई जाती है वो अमल अल्लाह ताला को पसंद है। अब एक आदमी रमज़ान के महीने में अक्सर नवाफिल पढ़ता है और रमज़ान का महीना गुजर जाने के बाद दो रकत भी नहीं पढ़ता है, एकदम गफलत की ज़िंदगी शुरू होती है, तो इससे पता चलता है कि रमज़ान में जो कुछ किया वो ऊपर नहीं चढ़ा है, वो कबूल नहीं हुआ है, उसमें कुछ कमी वाकई हो गई है, जिसकी वजह से उस अमल ने ज़िंदगी में मैं कोई तब्दीली पैदा नहीं की है, इसलाह की सूरत नहीं बनी है। तो हमें ये देखना चाहिए कि हम आमाल किन बुनियादों पर अंजाम दे रहे हैं, क्या आया हमारे ज़रिए जो अमल हो रहा है उसमें इखलास है, लिल्लाहियत है, अल्लाह की रज़ा की नीयत है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए वो अमल हम कर रहे हैं या सिर्फ दिखावे के लिए या रस्मी तौर पर। आजकल तो बहुत सारे काम रस्मी हो गए हैं, ये फ़लाँ काम है इसे भी कर लिया जाए, फ़लाँ है इसको भी देख लिया जाए, तो इबादात को भी हमने एक रस्म की सूरत दे ली है और उसी हद तक उसको अंजाम देते हैं। इससे हमें परहेज़ करना चाहिए, इज्तनाब करना चाहिए। इबादत की जो असल रूह है हमें उस तक पहुँचने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फ़रमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, हक़ तुकाती जैसा कि उसका हक है, उतना अल्लाह से डरो जितना कि उसका हक है, वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और मरते दम तक फरमा बरदारी करते रहो, मरते दम तक मुसलमान बनकर ज़िंदगी गुजारो। इस आयत से क्या मालूम हुआ कि हमें पूरी ज़िंदगी में अल्लाह रब्बुल आलमीन की फरमा बरदारी करनी है, पूरी ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल के इरशादात की रोशनी में गुजारनी है। कोई एक ख़ास महीना नहीं, चंद दिन नहीं, चंद घंटे नहीं, बल्कि पूरी ज़िंदगी। वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, यहाँ तक कि तुम दुनिया से जाओ तो इस हाल में कि तुम फरमा बरदार हो। तो ये आयत हमें इस बात की तालीम देती है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा इख्तियार करें, खशियत अपने अंदर पैदा करें, और उतनी कि जितना कि उसका हक है, और मरते दम तक मुसलमान रहें। अब मरते दम तक मुसलमान रहने का क्या मतलब है कि अल्लाह की तौहीद के अकीदे पर हमेशा कायम रहें, शिर्क से बचें, बिदआत से बचें, सुन्नत पर अमल करें, नमाज़ें बराबर पढ़ें, पांच वक्त की नमाज रोज़ाना पाबंदी से अदा करें, नफली रोज़े जब आएँ तो नफली रोज़े भी रखें, खैरात और सदक़ात भी करें, लोगों के साथ हमदर्दी और गमखारी का मामला भी करें, अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करते रहें। तो जब तक ज़िंदा हों इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का मकसूद है। और ये मुतालबा है कि किसी ख़ास महीने तक हम नमाज रोज़े और इबादात को महदूद न करते हुए सारी ज़िंदगी हमें नमाज पढ़नी है, सारी ज़िंदगी हमें नेकियां अंजाम देनी है, सारी ज़िंदगी हमें बुराइयों से बचना है। रमज़ान के महीने में इंसान कितने ही बुराइयों से
बचने की कोशिश करता है। मिसाल के तौर पर आदमी झूठ बोलने की आदत को छोड़ने की कोशिश करता है, बहुत सी बुराइयां छोड़ देता है, अच्छाइयों को अख्तियार कर लेता है, और जैसे ही रमज़ान गुजरा फिर पलटकर उन्हीं कामों को शुरू करता है और उसी रास्ते पर आ जाता है। ये निहायत गलत तरीक़ा है, बहुत ख़राब तरीक़े अमल है, इससे बचना चाहिए। हमने बुराइयां छोड़ दी हैं रमज़ान में, तो अब रमज़ान के गुज़रने के बाद हमें उन बुराइयों को इख्तियार नहीं करना है, बल्कि उन अच्छाइयों पर अमल करते रहना है जिन्हें हमने इख्तियार किया है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें बीड़ी सिगरेट की आदत होती है, नशा आवर चीज़ों की आदत होती है, रमज़ान का महीना आता है तो छूटती है, आदत कम हो जाती है, या कई लोग छोड़ देते हैं, लेकिन जैसे ही रमज़ान गुजरा फिर शुरू कर दिया। इसी तरह और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप अच्छी तरह उन तमाम मामलात को जानते भी हैं और समझते भी हैं। तो होना ही चाहिए एक मुसलमान की ज़िंदगी में कि वो अच्छाइयों को मुस्तकिल इख्तियार करे, बुराइयों को मुस्तकिल तौर पर छोड़ दे। अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, मौत आने तक अल्लाह ताला की इबादत करते रहो, मौत आने तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते रहो। ये आयत हमें बता रही है कि अल्लाह की इबादत चंद दिनों के लिए नहीं है, बल्कि जब तक जिंदा हैं उसकी इबादत करते रहना, जब तक जिंदा हैं उसकी फरमाबरदारी में ज़िंदगी गुजारनी है, जब तक सांस में सांस है तो हमें उसकी फरमाबरदारी करते रहना है, छोड़ना नहीं है। यही तकाजा है दीन इस्लाम का, इस्लामी शरीयत का। शरीयत के मसाइल, शरीयत के अहकाम रमज़ान में तो आदमी अमल करने की कोशिश कर रहा है, दीनी हलकों से जुड़ रहा है, दीन सीखने की कोशिश कर रहा है, कुरान मजीद की तिलावत भी कर रहा है, चंद पारे आदमी पढ़ लेता है, मुकम्मल कुरान मजीद भी कर लेता है, और कई लोगों को इतना शौक़ हो जाता है कि साहब मैंने 3 कुरान मजीद मुकम्मल कर लिए, कोई कहता है कि साहब मैंने 10 पढ़ लिए, और जैसे रमज़ान गया तो एक पारा भी नहीं पढ़ता है आदमी, आधा भी नहीं पढ़ता है। भाई आप रमज़ान में आपने 3 कुरान मजीद मुकम्मल कर लिए तो रमज़ान जाने के बाद कम से कम रोज़ाना एक पारा पढ़ने का मामूल बना लीजिए कि एक महीने में कुरान मजीद मुकम्मल हो जाए, और ज़्यादा वक्त नहीं है तो आधा पारा पढ़ ली, पढ़िए कुछ ना कुछ, वो सिलसिला टूटना नहीं चाहिए। और इसी तरह कुरान फहमी का जो एक ज़ौक़ हमारे अंदर होना चाहिए वो मुर्दा नहीं होना चाहिए। कुरान फहमी, कुरान को समझना, कुरान मजीद की तफसीर पढ़ना, तर्जुमा पढ़ना या सुनना किसी आलिम के तर्जुमे और तफसीर को, वो सिलसिला जारी रहना चाहिए। चाहे वक्त कुछ कम हो जाए लेकिन बंद नहीं होना चाहिए। तो आज सूरत हाल हमारी ये है कि हम बहुत सी नेकियां जो रमज़ान के महीने में अंजाम देते हैं उन्हें रमज़ान के गुज़रने के बाद बंद कर देते हैं, बल्कि सूरत हाल तो यह है, मैंने पिछले जुमे को इशारा भी किया था कि आखिरी अशरा जब आता है रमज़ान का, जिसमें ज़्यादा इन्हिमाक होना चाहिए इबादत में, ज़्यादा लगन होनी चाहिए इबादत में, उस अशरे में गफलत इख्तियार कर लेते हैं, लोग कोताही करते हैं, और उनका ज़्यादातर वक्त शॉपिंग में, बाज़ारों में, तफरीगाहों में इधर उधर गुजरता, और ये निहायत गलत काम है, ये सही नहीं है। बल्कि सही बात यह है कि आखिरी अशरा जो है उसमें और ज़्यादा इबादत होनी चाहिए, और ज़्यादा सखावत होनी चाहिए, और ज़्यादा अल्लाह ताला से डरना चाहिए, और रमज़ान के गुज़र जाने के बाद ये तसलसल बाकी रहना चाहिए, ये ख़त्म नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह ने फरमाया वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, कि मरते दम तक अल्लाह ताला की इबादत करते रहो,
वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मरते दम तक तुम फरमा बरदारी करते रहो। इसी तरह मेरे भाइयों, तौबा, आदमी रमज़ान में खूब अल्लाह की जनाब में तौबा करता है। हालांकि ऐसे लोग भी हैं हमारे माशरे में कि जिन्हें आप रमज़ान के महीने में भी मस्जिद में नहीं देखेंगे, मस्जिद में आते ही नहीं, नमाज रोज़े से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ईद के दिन ईद के कपड़े भी सिलवाएंगे और अच्छे से अच्छे कपड़े पहनकर ईदगाह में भी जाएंगे नमाज ईद की अदायगी के लिए, और ईद का पूरा त्यौहार बहुत ही एहतमाम के साथ वो मनाने की कोशिश करते हैं। हालांकि हकीकत तो ये है कि ईद उन लोगों की है कि जिन्होंने रमज़ान में अल्लाह ताला की इताअत की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल किया है। ईद उन लोगों की है, बेअमल लोगों के लिए ईद में कुछ नहीं है, क्योंकि ईद का दिन तो इनाम का दिन होता है, तो बेअमल लोगों के लिए कुछ भी नहीं है। तो ऐसे लोग भी बड़ी तादाद में हैं, बड़ी तादाद में पाए जा रहे हैं, लेकिन जितने लोग भी मस्जिद में आ रहे हैं, थोड़े ही लोग सही उनके मुकाबले, उन्हें चाहिए कि वो अपने नेक आमाल में हमेशगी इख्तियार करें। तौबा आदमी करता है रमज़ान के महीने में अल्लाह की जनाब में, तौबा हमेशा करते रहना चाहिए। तौबा एक बंदे को, एक मोमिन को हमेशा अपना मामूल बनाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने मुखलिस बंदों की तौबा कबूल करता है, और वो सबसे बड़ा तौबा का कबूल करने वाला है। अल्लाह के यहाँ तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है। तो तौबा सिर्फ रमज़ान ही में नहीं, रमज़ान के गुज़र जाने के बाद 11 महीने की जो ज़िंदगी है उसमें भी हम मामूल बनाएं कि हमेशा रोज़ाना अल्लाह की जनाब में तौबा करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ने ईमान वालों को ख़िताब किया है, तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ मुसलमानों अल्लाह ताला की जनाब में सच्ची तौबा करो, इखलास के साथ तौबा करो, दिल की गहराई के साथ तौबा करो। वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनूना लअल्लकुम तुफ्लिहून, ऐ मुसलमानों, ऐ मोमिनों, सब के सब अल्लाह की जनाब में तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तो कामयाबी इसमें है कि हम अल्लाह की जनाब में अपने गुनाहों के लिए, अपनी कोताहियों के लिए बराबर तौबा करते रहें। और अल्लाह ताला ये फरमाता है कि इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। अल्लाह का दरवाज़ा खुला हुआ, इसलिए रमज़ान के गुजर जाने के बाद भी तौबा का सिलसिला जारी रखें और अल्लाह की जनाब में तौबा करते रहें। अल्लाह रब्बुल आलमीन को तौबा करने वाले लोग पसंद हैं। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन को तौबा करने वाले और पाक साफ रहने वाले लोग पसंद हैं। पाक साफ रहना, दिल की तहारत, जिस्म की तहारत और कपड़ों की तहारत, ज़बान की तहारत, फ़िक्र की तहारत, हर चीज़ में पाकीज़गी लाजिम और ज़रूरी है। हमारी ज़बान भी पाक होनी चाहिए। ज़बान कब नापाक होती है? जब आदमी झूठ बोलता है, जब आदमी गीबत करता है, जब आदमी चुगली करता है, जब किसी की बुराई करता है, और जब गालियाँ बकता है। गालियाँ भी आज हमारे माशरे का हिस्सा बन गई, और बहुत सारे लोग उनका शौक़ है गालियाँ बकना। मजाक में भी गालियाँ हो रही हैं, गुस्से में तो आदमी बकता ही है गालियाँ, लेकिन मजाक में भी गालियाँ हो रही हैं। दोस्त दूसरे दोस्त को गाली दे रहा है, वो उसको गाली से मुखातब कर रहा है। ये कल्चर इस्लामी कल्चर नहीं है, ये हलाक करने वाला, बर्बाद करने वाला माशरा है। इससे इज्तनाब करें, तौबा करें। तो हमारे अंदर हर तरह की तहारत होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन पाक साफ रहने वालों को और तौबा करने वालों को पसंद करता है।
शरीयत का लिहाज रखें। रमज़ान में आदमी बहुत सारी कोताहियों से बचता है, गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, तो मेरे भाइयों ये सिलसिला रमज़ान के बाद भी जारी रहना चाहिए। शरीयत इस्लामिया जो अल्लाह का नाजिल किया हुआ कानून है हमारे लिए कि हम उसकी रोशनी में ज़िंदगी गुजारें, उसके मुताबिक अमल करें और उसके मुताबिक दुनिया में ज़िंदा रहें, वो है शरीयत इस्लामिया, इस्लामी कवानीन, इस्लामी अहकाम, उनका पासो लिहाज होना चाहिए। अब उसमें ये फ़राइज़ तो हैं ही, जितने फ़राइज़ हैं वो सब शामिल हैं उसमें, उसके साथ मामलात हैं, उसके साथ हुकूक हैं, बंदों के बंदों पर हुकूक और मामलात एक दूसरे के साथ, तो ये भी अच्छे से अच्छे होने चाहिए, बेहतर से बेहतर होने चाहिए। हमें तमाम उमूर में इस बात का लिहाज रखना है कि हमारा ये काम शरीयत के ख़िलाफ़ तो नहीं हो रहा है, हम तिजारत कर रहे हैं और हमें नज़र आ रहा है कि साहब बड़ा मुनाफा है इस तरीके से अगर हम काम करें, तो मुनाफा तो हमें नज़र आया, लेकिन साथ में होना ही चाहिए कि हम ये भी मालूमात कर लें कि इस तरीके तिजारत की इजाज़त इस्लामी शरीयत में है भी या नहीं। मुनाफा तो नज़र आ रहा है और लोग बड़ी बड़ी स्कीमें भी लेकर आते हैं, आज के दौर में बड़ी बड़ी स्कीमें लेकर आते हैं, साहब इतना ऐसा कीजिए तो इतना और ऐसा कीजिए तो उतना, तो हम ये देखें उसको शुरू करने से पहले कि ये इस्लामी शरीयत की रोशनी में हलाल भी है कि नहीं, जायज़ भी है कि नहीं, दुरुस्त है कि नहीं। तो इसलिए इस्लामी शरीयत का लिहाज हमें तमाम उमूर में रखना है, तमाम मामलात में रखना है, खुशी के मौके पर भी रखना है, गमी के मौके पर भी रखना है। इंसान खुशी के मौके पर आपे से बाहर हो जाता है, वो सोचता है कि अरे मियाँ रोज़ रोज़ कहाँ खुशी आती है, रोज़ रोज़ कहाँ शादियाँ होती हैं, रोज़ रोज़ कहाँ ये सब होता है। और अब तो लोगों ने खुशी के नाम पर बहुत सारे काम ईजाद कर लिए हैं जिनमें लाखों रुपए आदमी बर्बाद कर रहा है, लाखों रुपए। तो इसलिए मेरे भाइयों शरीयत इस्लामिया का पास व लिहाज रखना ये हम मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है, वरना कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला के यहाँ पूछ होगी, सवाल होगा, उसके लिए तैयार रहें। इसी तरह रमज़ान का एक बहुत बड़ा तोहफा है जिसका इख्तसार से जिक्र अभी कर चुका हूँ, बहुत बड़ा तोहफा है। आप लोगों के जहनों में होगा कि पता नहीं कौन सा तोहफा है, कौन सा गिफ्ट है। रमज़ान का सबसे अहम तोहफा कुरान मजीद है, अल्लाह की किताब, अल्लाह का कलाम, क्योंकि कुरान मजीद रमज़ान के महीने ही में नाजिल हुआ है, रमज़ान के महीने में ही ये किताब इलाही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई। तो ये कुरान मजीद की सूरत में बहुत बड़ा गिफ्ट है मुसलमानों के लिए, इसको संभाल कर रखने की ज़रूरत है। संभाल कर तो रखते हैं लोग, कहते हैं साहब हाँ जुज़दान में करके रखते हैं, कपड़े के अंदर रखते हैं, घर के सबसे ऊंची अलमारी में रखते हैं और दुकान में भी सबसे ऊपर रखते हैं, एहतराम बहुत होता है। और यहाँ दिल्ली में तो मैंने नहीं देखा, लेकिन बाद इलाकों में दिल्ली से बाहर यूपी में, राजस्थान के बाद इलाकों में शादियों में दुल्हन को कुरान के नीचे से निकाला जाता है, कुरान लेकर आदमी खड़ा हो गया ऐसे और वो दुल्हन को रुख्सती हो रही है, बेटी रुख्सत कर रहे हैं, उसके नीचे से उसको निकाल रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, क्या होगा इससे, क्या होगा इससे। तो कुरान इसलिए नहीं आया है, कुरान मजीद इसलिए नहीं आया है कि उसके नीचे से बेटी को रुख्सत किया जाए, नहीं, कुरान इसलिए आया है कि उसकी तालीमात पर अमल किया जाए। शादी में सारे काम शरीयत के ख़िलाफ़ हो रहे हैं, जितनी रस्में हिंदुआना गैर मुस्लिमों की रस्में हैं सारी इख्तियार कर लें, कोई रस्म छोड़ने के लिए तैयार नहीं, फजूल खर्ची छोड़ने के लिए तैयार नहीं, खुशी के नाम पर सब कुछ हो रहा है।
खुशी है साहब, खुशी का मौका है। मियाँ हर चीज़ को मना करते रहते हो, हर चीज़ को रोकते टोकते रहते हो, ये तो मौका आया है, मैं जाने दो छोड़ो, ये तो बोलते रहते हैं। ये सारे जुमले सुनने को मिलते रहते हैं रात दिन। ये इनका काम तो यही है कहने का, लगे रहो अपने काम में तो ठीक है भाई, लगे रहो, नतीजा क्या होगा? नतीजा दिल्लत और रसवाई के अलावा कुछ नहीं होगा। क्योंकि कुरान करीम ऐसी किताब है कि जिसके ज़रिए एक कौम तरक्की करती है, बुलंदी इख्तियार करती है, और इसी किताब के ज़रिए एक कौम हलाक व बर्बाद होती है। जो इसकी तालीमात को ठुकरा देंगे, अमल नहीं करेंगे और कुरान मजीद की तालीमात को भुला देंगे, उनका जलील और रुस्वा होना तो तय है, यकीनी है। तो इसलिए मेरे भाइयों, कुरान इसलिए नहीं आया कि इसको ताबीज़ गंडे की किताब बना लिया जाए, इसे मुर्दों को बख्शवाने की किताब समझ लिया जाए, इसे दुकान में बरकत के लिए पढ़ने की किताब समझ लिया जाए। नहीं, कुरान मजीद इसलिए नादिल किया गया है कि इसकी तालीमात पर अमल किया जाए, इसकी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जाए, इसकी तालीमात को समझा जाए। तो रमदान का ये अजीम तरीन तोहफा है, इस तोहफे को संभाल कर रखें। और जुजदान में रखने का नाम संभाल कर रखना नहीं है, बल्कि इस पर अमल करना, इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, ये असल में इसको संभाल कर रखना है। और इसकी तकरीम, इसकी ताज़ीम, इसकी तकदीस करना उस सूरत में कि हम इस पर अमल करें। एक आदमी कहता है, साहब कुरान की पीठ हो रही है, कुरान की पीठ हो रही है, पीछे यानी पीछे है कुरान, आप ऐसे घूम जाएं साहब, आपके पीछे कुरान रखा हुआ है। ये बज़ाहिर एक तकरीम का एक नज़रिया है आदमी के जहन में कि कुरान मजीद को की ऐसी अहमियत आदमी की नज़र में है कि वो अपनी कमर के पीछे इस किताब को गवारा नहीं कर रहा है। लेकिन हकीकत में तो इससे मुंह मोड़ा हुआ है, तालीमात पर अमल करने के हवाले से तो पीठ दिखा रहा है आदमी, इसके बरखिलाफ चल रहा है, इसके मुताबिक अमल नहीं कर रहा, चेहरा इसकी तरफ नहीं है बल्कि अमल के एतबार से पीठ इसकी तरफ है। तो पीठ जो है कुरान मजीद को दिखाना वो ये है कि इसकी तालीमात के खिलाफ ज़िंदगी गुजारना और इसकी तालीमात पर अमल न करना, ये असल में कुरान मजीद को पीठ दिखाना है, बाकी तो और कोई चीज़ नहीं। और कुरान मजीद की हकीकत में तकरीम भी उसी वक्त होगी जब हम इस पर अमल करेंगे, इज्जत उसी वक्त होगी जब हम इस पर अमल करेंगे। तो मेरे भाइयों, रमज़ान तो चले गए, अब आइंदा जब आएंगे मालूम नहीं हम में से कौन होगा कौन नहीं होगा, वो अजीम महीना जब आइंदा साल आएगा कुछ नहीं पता। अब जो 11 महीने का ये पीरियड है, इसमें हमें अल्लाह की किताब को संभाल कर रखना है, उसका कुछ हिस्सा याद भी करना है, उसका तर्जुमा भी पढ़ना है, उसकी तफसीर भी पढ़नी है और उसके मुताबिक ज़िंदगी भी गुजारनी है। ये है कुरान मजीद पर ईमान लाने का माना और मतलब, और ये है कुरान मजीद की इज्जत व तकरीम। इसी तरह मेरे भाइयों, रमज़ान का महीना हमें खैरख्वाही, गमख्वारी और कमज़ोर तबकात की मदद करने की तालीम देकर गया है। ये सिलसिला जारी रहना चाहिए, ये बंद नहीं होना चाहिए कि हम अपने हाथ को रोक लें, अपनी मुट्ठी को बंद कर लें। नहीं, जो कुछ जिसकी इस्तेआत है, जो कुछ अल्लाह ने दिया है, उसमें से अल्लाह के रास्ते में निकालते रहें, गरीबों का ख्याल रखें, मिस्कीनों का ख्याल रखें, यतीमों का ख्याल रखें। मैंने रमज़ान में भी इस तरफ इशारा किया था कि जहन्नम में जब लोगों को डाला जाएगा तो जन्नती उनसे सवाल करेंगे, कुरान करीम ने इसको बयान किया है, मा सलककुम फी सकर क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन। पूछेंगे जहन्नमी, तुम क्यों जन्नती जहन्नमियों से तुम क्यों डाले गए हो, क्यों जहन्नम में तुम्हें भेजा गया है? तो पहला जवाब होगा, लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे।
اور نماز نہ پڑھنا یہ داخل ہے اس میں کہ رمضان میں پڑھی پھر اس کے بعد غائب ہے، جمعہ کو پڑھی پورے ہفتے غائب ہیں، دن میں موقع ملا ایک دو وقت کا پڑھ لی اس کے بعد غائب ہیں، ایسے نمازیوں کے لیے قرآن مجید کہتا ہے فویل للمصلین، ویل ہے جہنم کا سب سے نچلا طبقہ ہے نمازیوں کے لیے، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں غفلت اختیار کرتے ہیں، غافل نمازی جو ہے جو گنڈے دار نماز پڑھتا ہے، ہفتے واری نماز پڑھتا ہے، سالانہ نماز پڑھتا ہے، اس کے لیے کہا گیا ہے کہ الذین هم عن صلاتهم ساہون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں غفلت اختیار کرتے ہیں ان کے لیے کیا ہے، جہنم کا نچلا طبقہ ہے، ویل ہے ان کے لیے، تو جہنمی کہیں گے لم نکو من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے ہم، ولم نکو نطعم المسکین، اور مساکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری نہیں کرتے تھے، تھا ہمارے پاس سب کچھ تھا لیکن نہیں، بخیل کنجوس دل نہیں ہے، کیا کریں گے؟ میرے بھائیو، سخاوت، خیر خواہی، ہمدردی، غمخاری جو رمضان کا مہینہ سکھا کر گیا ہے اسے جاری رکھنا چاہیے، اور غریبوں کی برابر مدد کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کے درس سے سبق سیکھنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ رب العالمین بیماروں کو شفا عطا فرمائے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے تمام تر دشمنوں کی سازشوں کو ناکام بنا دے اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا۔